बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद एहसन है और मैं कोयटा से बिलोंग करता हूँ। मुझे बैक पेन रहता था बहुत अरसे से, तकरीबन कोई 2.5 साल हो गए। और इस पीरियड में मैंने कराची में भी और मुल्तान से भी ट्रीटमेंट करवाई, कोयटा से भी करवाई, लेकिन कोई ख़ास अफाका नहीं हुआ। मेडिसिन तो मिल जाती थी, लेकिन मेडिसिन में जो ज़्यादातर पेन किलर हमें दिए गए। तो यहाँ का हमारे एक दूसरे कज़न है, उन्होंने भी यहाँ से ट्रीटमेंट कराई थी, तो उन्हीं के कहने पे मैं आज यहाँ आया। तो आज दूसरा दिन था और अल्हम्दुलिल्लाह आज बहुत बेहतर फील कर रहा हूँ पहले की निस्बत। जो एक बैक बोन में जो एक शदीद सा स्टिफनेस थी और जो पेन था, वो अल्हम्दुलिल्लाह अभी रिलीफ में बदल चुका है। बाकी अभी 2 दिन का सेशन था, इसके बाद इंशाल्लाह उम्मीद तो काफ़ी है, क्योंकि अभी तक तो मैं ये फील कर रहा हूँ कि 80 to 90% बिल्कुल सेट हो। अब देखते हैं कि जो उन्होंने एक्सरसाइजेज वगैरह दी हैं उसके बाद मज़ीद क्लियरिफिकेशन होगी, लेकिन अभी तक तो रिज़ल्ट ओके है। तो अगर कोई भी इस हवाले से मेरे ख्याल में आना चाहता है तो ये CPT के लिए बेस्ट प्लेस है।